बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मौजूद हूँ जी ख़ूबसूरत शहर मरी में। और आज अपने दोस्तों और नाजरीन को दिखाता हूँ यहाँ का वाइल्ड लाइफ पार्क। और यहाँ पे मौजूद सिर्फ़ एक चीज़, और वो है खूबसूरत मोर। जहाँ पे वो पर फैलाता है तो एक दुनिया सज जाती है। मेरे साथ रहिए और देखिए मरी के वाइल्ड लाइफ पार्क का खूबसूरत मोर। दोस्तों, ये मरी का खूबसूरत वाइल्ड लाइफ पार्क है, जिसे आमतौर पे मरी का चिड़ियाघर कहते हैं। इसके अंदर जो खूबसूरत मोर आपको दिखाने जा रहा हूँ, वैसे तो बहुत सारे मोर हैं, लेकिन वो सबसे खूबसूरत, सबसे शानदार और कुदरत का हसीन शाहकार है। जब वो पर फैलाता है तो इंसान का यही दिल करता है कि उसको देखता ही रहे। खूबसूरत पार्क देखिए। इसके बाद मैं आपको लेके चलता हूँ मोर के घर की तरफ, जहाँ पे बहुत सारे मोर हैं, लेकिन मेरी और आपकी तवज्जो का मरकज़ सिर्फ वो एक मोर होगा जो अपने पर फैलाता है तो बहुत खूबसूरत लगता है। मेरे साथ रहिए और आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको लेके चलता हूँ मोर के घर की तरफ। ये लीजिए दोस्तों, आ गया जी मोर हाउस, पीकॉक हाउस। इजाज़त लेके आपको इसके अंदर लेके चलूँगा और वो आपको सामने मोर नज़र आ रहा है जी, पर फैलाए खड़ा है जी। तो दोस्तों, मैं अंदर आ गया हूँ जी, मोर घर के अंदर। ये है मरी वाइल्ड लाइफ पार्क, जिसे आम तौर पे मरी का चिड़ियाघर कहते हैं। उसका सबसे खूबसूरत मोर, इसने पर फैला रखे हैं जी। अब ये हमारी किस्मत है कि कितनी देर तक ये इस तरह खड़ा रहता है। मेरी कोशिश होगी कि इसको चलता हुआ भी आपको दिखाऊं। ये कभी आगे की तरफ आएगा, कभी पीछे की तरफ जाएगा। ये अब मुड़ रहा है, दाएं बाएं को मुड़ेगा। बहुत खूबसूरत है जी, कुदरत का हसीन शाहकार है। परिंदे वैसे भी बड़े खूबसूरत होते हैं, लेकिन मोर इन में सबसे खूबसूरत परिंदा है। अब ये आगे की तरफ आ रहा है जी। आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, शाबाश शाबाश, और भी आ जाओ। वेल डन जी, वेल डन। इसके साथ ये दीगर परिंदे भी घूम फिर रहे हैं। दोस्तों, वीडियो बनाना यहाँ पे मुश्किल है, क्योंकि ज़रा सा बंदा हिले तो मोर अपना ये जो पर हैं ये बंद कर लेता है, ये डिस्टर्ब होता है। अभी अगर यहाँ पे कोई बच्चे आ गए, कुछ और लोग इसको देखने के लिए आ गए, तो हो सकता है ये पर बंद कर दे। ये घूम रहा है जी, मरी का वाइल्ड लाइफ पार्क, और उसमें सबसे खूबसूरत मोर आज आपको दिखा रहा हूँ। अभी इसकी जो बैक साइड है वो भी कोशिश करूँगा आपको दिखाऊं कि वहाँ पे एक पूरी कुदरत की तरफ से एक मशीनरी नस्ब है जो इसको पर फैलाने में मदद देती है। देखिए ना, बहुत छोटा सा परिंदा है, ये मुर्गी जितना परिंदा है, और इसने कितने बड़े पर रखे हुए हैं और कितना इनका वज़न है, और किस खूबसूरती से इनको फिर ये चौड़ा करता है, फैलाता है। अल्लाह ताला की कुदरत पे हमें कामिल यकीन आता है जी। बहुत खूबसूरत मंजर है। ये बाकी सारे परिंदे बड़ी खामोशी से इस मोर को देख रहे हैं। लो जी, ये मैं बात कर रहा था जी। ये देखें, ये एक पूरी एक मशीनरी है इसकी। ये इस तरह अपने जिस्म को हिलाता रहता है, और ये इस पावर से इसके जो पर हैं ये फैलते हैं और ऊपर की तरफ खड़े होते हैं। ये जब इस तरह करना छोड़ देगा तो फिर इसके जो पर हैं वो फौरी तौर पे ये नीचे आ जाते हैं और ये क्लोज हो जाते हैं। ये देखें आप,
ये है वो इसकी असल पावर, वो चीज़ जो इसके परों को खड़ा करने में मदद देती है। अल्लाह की तरफ से ये ख़ास इनाम है जी इस परिंदे के लिए। आम परिंदों में ये सिफत नहीं है, इतनी देर तक वो अपने परों को खड़ा नहीं रख सकते, नहीं फैला सकते। बहुत खूबसूरत जी मरी के चिड़ियाघर का ये खूबसूरत मोर। एक और तरफ से दिखाता हूँ जी आपको। अब यही मोर, मैंने थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज की है। ये देखिए चल रहा है जी आगे की तरफ। बहुत खूबसूरत लग रहा है जी ये मोर। दोस्तों ये जो मोर है ये इस तरह घंटों अपने पर फैलाए खड़ा रह सकता है। इसे कोई मसला नहीं है जब तक कि इसको कोई डिस्टरबेंस ना हो। वीडियो लंबी होती जा रही है, मैं अब इसके पर बंद करने का इंतज़ार नहीं करता और यहीं पे लेता हूँ आपसे इजाज़त। हाँ, मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मोर, इसके पर और कुदरत का ये हसीन शाहकार कैसा लगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।